नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? सब बढ़िया? लॉकडाउन में सब ठीक चल रहा है? दोस्तों, आज ये वीडियो लाने का मेरा मकसद था कि ग्रुप सी जो यूके ट्रिपल एस सी ने ग्रुप सी की परीक्षाएं निकाली हैं और जो डाटा एंट्री की जिसमें परीक्षा होगी उसमें टाइपिंग टेस्ट भी काफ़ी अहम होने जा रहा है। तो दोस्तों, वो टाइपिंग टेस्ट जो अहम होगा उसको लेकर मैं टाइपिंग टेस्ट खुद आज आपके सामने करूंगा कि कितनी मेरी स्पीड आ रही है और आपको किन किन बातों का वहां पर ध्यान रखना है जब टाइपिंग टेस्ट होगा आपका, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट सबसे अहम होता है ग्रुप सी के एग्जाम में, वो भी डाटा एंट्री के एग्जाम में। ठीक है दोस्तों, तो कितनी इसमें जो है प्रति आप लिखेंगे। ठीक है, जैसे हिंदी में होता है, हिंदी में लगभग जो है आपको 1 मिनट में 25 शब्द लिखने होते हैं, उसी हिसाब से इंग्लिश में आपको 30 शब्द 1 मिनट में लिखने होते हैं दोस्तों। तो जितने भी सरकारी परीक्षाएं होती हैं ऑल ओवर इंडिया या फिर उत्तराखंड में, उत्तर प्रदेश में, यूके ट्रिपल एस सी, यूपी ट्रिपल एस सी, इन सब की जो है एक ही परीक्षा होती है और एक ही परीक्षा के अकॉर्डिंग इनके जो है टाइपिंग टेस्ट होते हैं दोस्तों। तो आज मैं आपको अपने लैपटॉप के सामने, पूरे लैपटॉप के सामने आज आपको मैं खुद स्पीड करके दिखाऊंगा आपको कि कितनी मेरी स्पीड जाती है और आपको किन किन बातों का ध्यान उस समय रखना होगा दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। अब हम अपने लैपटॉप में आ चुके हैं। जैसा मेरे सामने मैंने अपना लैपटॉप खोल दिया और इस लैपटॉप में अब जो है मैं आपको बताऊंगा कि स्टार्टिंग में कैसे आपको पूरे टाइपिंग करनी है, वहां पर आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, ये सब चीजें मैं आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों। तो सबसे पहले जो आपकी ये उंगलियां हैं, इन उंगलियों को आपको ठीक लैपटॉप के बराबर जहां पर आपको सहूलियत लगे वैसे आपको जो है ये जो, अगर मैं वहां पर दो चीजें होती है, एक तो होता है मंगल फॉन्ट और एक होता है कृतिदेव। ज्यादातर परीक्षाओं में कृतिदेव का महत्व सबसे ज्यादा हो जाता है, कृतिदेव मांगी जाती है, लेकिन जो उत्तर प्रदेश या फिर जो बाहर के राज्य वहां पर आपका मंगल फॉन्ट भी चलता है। वैसे यूके ट्रिपल एस सी भी इस बार मंगल फॉन्ट की तैयारी कर रहा है। तो यही देखिए, आप यहाँ पर 4 आपके ऑप्शन आएंगे, आप अपनी लैपटॉप में आप कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर हिंदी किया, मैंने यहाँ पर मंगल फॉन्ट किया, उसके बाद मैंने अपनी उंगलियां जो दोस्तों यहाँ से शुरू की है, एंटर के बगल से यहाँ से मैंने अपनी 4 उंगलियां ऐसे यहाँ लगाई है और ए को छोड़कर एस डी एफ में एफ जी तक मैंने अपनी उंगलियां लगाने, एच और तो आपको अपने ये 2 अंगूठे जो दोस्तों स्पेस के लिए छोड़ने ऐसे और ऐसे। जब भी आप कुछ लिखेंगे तो आप धड़ाधड़ ऐसे लिखेंगे और ये स्पेस के लिए छोड़ेंगे। उसके लिए आपको यहीं पर रहना है। जैसे आप बैक स्पेस दबाएंगे तो आपको जो है अपनी ये उंगली यहां पर बैक स्पेस के लिए लानी है। ठीक है, ऐसे फिर ऐसे आ जाना, ऐसे और फिर ऐसे आ जाना दोस्तों आपको। ठीक है, अब मैं क्या करता हूं, आपको अपना ये मोबाइल है मेरा, मैं इस मोबाइल में जाऊंगा, जो है मैं यहां पर रिकॉर्डिंग शुरू करूंगा कि कितने से हम कितनी स्पीड 1 मिनट में लिख देते हैं दोस्तों। याद रखिएगा, 1 मिनट में आपको सरकारी जो भी सरकारी परीक्षाएं हैं, टाइपिंग टेस्ट है, वो आपको जो है 1 मिनट में 25 शब्द आपको लिखने हैं हिंदी के, और इंग्लिश के 1 मिनट में 30 शब्द लिख। तो दोस्तों ये देखिए मोबाइल है, मैंने रिकॉर्डिंग का बटन ऑन कर दिया है, मैं टाइपिंग करने जा रहा हूं। ये ऑन हो चुका है और मैं टाइपिंग करने शुरू कर दे रहा हूं। ये देखिए दोस्तों, पूरे 60 सेकंड हो चुके हैं। ठीक है, 60 सेकंड हो चुके हैं। 60 सेकंड के बाद मैंने कितने शब्द लिखे हैं, अब हम इनकी गिनती शुरू करते हैं दोस्तों। ठीक है, मैंने कितने शब्द लिखे हैं, मैं एक्यूरेसी भी बताऊंगा आपको कि शब्द क्या क्या गलत थे, क्या क्या एक्यूरेसी इसकी आई है। ठीक है, अब हम गिनती शुरू करते हैं शब्दों की कि हमने कितने शब्द लिखे हैं। ठीक है, ये देखिए आप मैं गिनती शुरू करता हूं, आपको उंगली से मैं दिखाता हूं कि मैंने कितने शब्द लिखे हैं। ये देखिए आप, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30। ठीक है, मैंने हिंदी की परीक्षा पास कर ली है। 30 31 32
33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 29, 58, 60, 61, 62, 63, 64, 65। दोस्तों मैंने जो है 1 मिनट में 65 शब्द लिखे हैं हिंदी के और चाहिए थे 25 शब्द। ठीक है, मैंने आपके सामने पूरी स्पीड दिखाई थी। अब मैं आपको बता रहा हूं कि एक्यूरेसी जो है, यहां पर एक्यूरेसी भी काफी इंपॉर्टेंट होती है और मैंने एक्यूरेसी में क्या क्या शब्द यहां पर गलत लिखे हैं। ठीक है, ये होता है कि जगह मैंने तोत लिख दिया है। ठीक है, एक मैंने एक्यूरेसी गलत की है। रहे हैं कुछ जगह मैंने रे हाल लिख दिया था स्पीड के चक्कर में। ठीक है, और जीज यहां पर जो है होता है, यहां पर जीज मैंने गलत शब्द लिखा है और मैंने नुफ्ता लगा दिया था, वो भी गलत है। ठीक है दोस्तों, तो इतने शब्दों में से जो है मेरा सिर्फ और सिर्फ दोस्तों यही गलत थे, यानी कि मेरी एक्यूरेसी जो थी वो, अगर मैंने 65 शब्द लिखे हैं 1 मिनट में, मेरी एक्यूरेसी 5% कम होनी चाहिए, मतलब 5% चलता है। ठीक है, मान लीजिए अगर आप 1000 शब्द लिख रहे हैं तो उसमें से आपके 5% एक्यूरेसी कम हो सकती है, यानी कि 95 एक्यूरेसी बिल्कुल आपकी सही होनी चाहिए, तभी आप जो है टाइपिंग टेस्ट में पास हो पाओगे दोस्तों। ठीक है, तो लाइव एग्जांपल के जरिए मैंने आपको बताया कि कैसे आपको टाइपिंग स्पीड आपकी बढ़ानी है। सबसे बड़ी बात टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए कि आप रेगुलर प्रैक्टिस कीजिए अपने घरों में। आजकल लॉकडाउन है तो आप जो है अपने कंप्यूटर खोलिए, अपने लैपटॉप खोलिए और वहां पर आप टाइपिंग को बढ़ा सकते हैं। तो एक सॉफ्टवेयर आता है जो मैंने आपको बताया था, टाइपिंग मास्टर, इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, टाइपिंग मास्टर में आप अपनी टाइपिंग जो है, आप अपनी टाइपिंग को बिल्कुल स्पीड के साथ बना सकते हैं। ऐसे आप इंग्लिश में भी कर सकते हैं और हिंदी में भी कर सकते हैं। अगर जो हिंदी में कर रहा है उसके लिए जो है टाइपिंग मास्टर सबसे बेस्ट होता है, और इंग्लिश के लिए आप जो अपने लैपटॉप, हिंदी के लिए आप अपने लैपटॉप में ये तैयारी कर सकते हैं दोस्तों। तो काफी महत्वपूर्ण होता है, टाइपिंग सबसे अहम होती है, आपको टाइपिंग हर हाल में सीखनी है। ठीक है दोस्तों, मैंने भी सीखी थी, मैंने इसका एग्जाम भी दिया है। ठीक है दोस्तों, तो ये काफी अहम हो जाता है। तो उम्मीद करता हूं आपको मेरे वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आपको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा दोस्तों, और कर भी दीजिए। ठीक है, और एक कमेंट जरूर मार दीजिए दोस्तों। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।